अगर आपको खाने से पहले हाथों में दस्ताने पहना दिए जाएं तो आपको कैसा लगेगा? जी हाँ, आपने सही सुना। हम हैं इस वक्त एक कोरियन रेस्टोरेंट ची चिकी पर। जब चिकन विंग्स के साथ एक साशे सर्व किया गया तो मुझे 100% लगा कि इसमें केचप होगी। खोलने पे पता चला कि वो तो दस्ताने हैं। पहले सोचा रहने दो, नहीं पहनूं। फिर कहा ट्राई करने में क्या हर्ज है, क्योंकि बाकी लोग भी दस्ताने पहने ही खा रहे थे। ये शॉपर के दस्ताने पहनकर जब मैं अपने चिकन विंग्स खा चुकी तो हाथ धोने का ख्याल आया, एज यूजुअल। फिर याद आया हाथों पे तो दस्ताने हैं। वो उतारे तो हाथ एकदम साफ, जादू जैसे। आज के बाद पाए और निहारी तो पक्का दस्ताने पहन के खाने हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा।